अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम बशीर खान है और आप देख रहे हैं गुल मोहम्मद इलेक्ट्रॉनिक्स एलईडी पिशावर। आज मैं आपको वही दो तरह का एलईडी दिखाऊंगा। एक है सैमसंग में क्यू एलईडी, दूसरा है एलजी में ओ एलईडी। दोनों 55 इंच का है। दोनों का मैं आपको रिजल्ट दिखा दूंगा, दोनों में क्या फ़र्क है। कंपनी की दोनों दोनों अलग कंपनी है, दोनों में क्या फ़र्क है, क्या चीज़ है, कौन से फंक्शन दोनों में है और कितने प्राइस है दोनों का, ये सब मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको दोनों एक ही वीडियो पे लगा के चेक चेक करा दूंगा कि दोनों का रिजल्ट आप खुद चेक कर ले कि किस तरह है। देख ले, यूट्यूब लग गया है, मैं उसमें पहले से लगाया हुआ है, इसमें आपको चेक कराता हूँ। पहले आप इसका साउंड सुन ले, फिर आपको मैं बाद में उसका साउंड लगा दूंगा। ये आप देख ले, बिल्कुल ऊपर वाला साउंड है इसका। रिजल्ट दोनों का आप देख सकते हो, ओएलईडी और क्यूएलईडी में कितना फर्क है। दोनों एक साथ लगा हुआ है। सिर्फ फर्क ये है कि ये जो क्यूएलईडी है इसमें ऊपर लगा होता है, ये सिंपल सिंपल होता है, स्पीकर होता है। दूसरा जो ओएलईडी है इसका रिजल्ट आप देख सकते हैं खुद भी, इसका रिजल्ट साफ है, इसके मुकाबले साफ है। इसका थोड़ा वो कलर स्लो स्लो है, इसके कलर डार्क है। दोनों आप खुद भी देख सकते हो। बाकी कंपनी दोनों चेंज है, किसी को क्यूएलईडी पसंद होता है, किसी को ओएलईडी पसंद होता है। अभी आप इसका साउंड देख ले ओएलईडी का। देख सकते हैं दोनों में फंक्शन सेम है। यूट्यूब, नेटफ्लिक्स वगैरह दोनों में फंक्शन सेम है, मगर सिर्फ ये है कि कंपनी चेंज है। फिर आप देख सकते हो जो क्यूएलईडी है इसके साथ अपना सैमसंग का बॉक्स आता है। ये फरार इसका बॉक्स आता है, बॉक्स में सारे पोर्ट्स वगैरह लगे हुए होते हैं, एचडीएमआई वगैरह, लैन वगैरह, और ये सब कुछ इसके बॉक्स में लगा होता है। ये वन कनेक्ट डिवाइस से चलता है, ये इसका अपना तार है। और जो ओएलईडी है वो डायरेक्ट स्विच से चलता है, उसमें ये चीज नहीं है। अभी आप इन दोनों का अकेला अकेला रिजल्ट देख ले, देते हुए ये देख ले, ये फंक्शन है इसमें, ये सारे फंक्शन है इसमें। ये क्यूएलईडी है और सैमसंग में है 55 इंच में। इसका मॉडल नंबर है Q7F, इसका मॉडल है क्यूएलईडी Q7F मॉडल है इसका। 55 सैमसंग 55 Q7F। और ये जो है ये ओएलईडी है, ये एलजी का है। इसका जो है मॉडल नंबर ओएलईडी का EG910 मॉडल नंबर है। ये देख ले, इसमें भी सारे जो फंक्शन है वो इसमें भी है।